नरकटियागंज से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां एक प्राइवेट क्लिनिक में इलाज के दौरान युवक की मौत के बाद हंगामा मच गया। मामला अब तूल पकड़ चुका है कि और स्वास्थ्य विभाग ने इस पर संज्ञान लेते हुए जांच के आदेश दे दिए हैं। दरअसल नगर के ब्लॉक रोड स्थित डॉक्टर अंकित हेल्थ केयर नामक निजी अस्पताल में जयमंगलापुर निवासी कन्हैया यादव को खांसी थी। शिकायत पर इलाज के लिए लाया गया था। आरोप है कि इलाज के दौरान वहाँ कार्यरत महिला नर्स ने मरीज को एक इंजेक्शन दिया, जिसके कुछ देर बाद ही उसकी हालत बिगड़ गई और उसकी मौत हो गई। मौत के बाद परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए जमकर बवाल काटा। अब इस पूरे मामले को गंभीरता से लेते हुए अनुमंडल अस्पताल प्रशासन अब डॉक्टर अंकित हेल्थ केयर की पूरी जांच करेगा। मामले में अनुमंडल अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर संजीव कुमार ने बताया कि हमें मरीज की मौत की सूचना मिली है। अस्पताल का रजिस्ट्रेशन के साथ वहाँ कार्यरत डॉक्टर और स्टाफ के पास जरूरी डिग्रियाँ और प्रमाण पत्र की जाँच पड़ताल की जाएगी। दवाई चला तो नहीं के लगते हमरे के बैठा कर ले ला ए जब को तो गलो ने तारा करा भाई बाप घिचाई ल अब बाप का घिचाई ले एगो सुई हटा तो छोकरी रखले बा उसे सुई दे दिया तो ये पर भी बेचाई ओकरा दे हमार बाबू रुआ के बनी मोटरसाइकिल लेके आइले तबियत पहले से यही जैसे दवाई चलता है ठीक रहा जैसे आई रहे जैसे डॉक्टर साहब सुई देनी है कि एक भाई पेशेंट गड़बड़ी होकला लड़के भबाक दे गिर गइल आ गिरला के बाद कहता हम ना पहुंचा। कितना देर लेला भइल रहा हो गई ड्यूटी से आइला 4 घंटा से हॉस्पिटल में बैठल। कितना देर इलाज केला के बाद में डेट भइल ये अभी 1 जन हो गइल तब घर ले तू क्या हुआ हम आई